आज है मनाली में डे 4। आज हम अटल टनल के अंदर एक एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। वो एक्सपेरिमेंट ये है कि आज हम बाइक और कार दोनों चीज़ से अटल टनल के अंदर घूमेंगे और देखेंगे सबसे बढ़िया एक्सपीरियंस किस चीज़ से आता है, बाइक से या कार से। चलो देखते हैं। हमारा फर्स्ट राउंड है कार से, जो कि हमारी ये गाड़ी है ग्रैंड i10 स्पोर्ट्स, और हम इससे ट्रैवल करने वाले हैं। ये पेट्रोल वर्जन। सो लेट्स सी हाउ इज़ द एक्सपीरियंस विद दिस कार। कैसा होने वाला है अटल टनल के अंदर हमारा एक्सपीरियंस। ये हमारा अटल टनल है और अभी हम ड्राइव कर रहे हैं i10 स्पोर्ट्स से। बहुत ही सेक्सी गाड़ी है, बहुत ही अच्छा पिकअप है, क्योंकि ये पेट्रोल वर्जन है और गाड़ी भी मैक्स टू मैक्स 1 मंथ पुरानी है। अभी मेरा जो एक्सपीरियंस है अटल टनल के अंदर बाई कार, नॉट गुड नॉट बैड। बहुत सही है, ना ही बहुत बेकार है, बट ठीक है, फाइन है। और ये जो अटल टनल है ये पूरा 8 किलोमीटर का है, ऊपर पहाड़ है। अब इसके बाद हम हिमालयन बाइक से ट्राई करेंगे कि कैसा एक्सपीरियंस होता है। अभी आपको सामने रोशनी दिखाई दे रही होगी, वो रोशनी ये हमें बता रही है कि हम अटल टनल के बाहर आने वाले हैं। सो लेट्स गो फॉर राउंड 2। ये हमारा अटल टनल चल रहा है अभी, और लिटरली अटल टनल के अंदर राइडिंग करने का एक अपना अलग ही मज़ा है। बहुत अलग ही एंजॉयमेंट है, फील है। 8 किलोमीटर का टोटल ये, और 8 किलोमीटर में ट्रैवल करके यहाँ तक आया हूँ। मतलब सोचो, ऊपर पहाड़ है, बीच में से मैं निकल रहा हूँ और ये हमारा अटल टनल खत्म हो गया। और अब देखो जन्नत, लो ये देखो जन्नत। ये रहा जन्नत, असली जन्नत तो ये है।